नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल नव दुर्गा ज्योतिष में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे सपने में कच्चा आम खाते देखने का क्या मतलब होता है। तो सपने में कच्चा आम खाते देखने का मतलब जानने से पहले मैं आप सभी मित्रों से वही पुराना निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य करें। अगर आपके पास में सपने के बारे में कोई जानकारी है और आप बताना चाहते हैं तो अवश्य बताएं, और कुछ पूछना चाहते हैं तो आप अवश्य हमारे कमेंट बॉक्स में आकर पूछें, हम आपके प्रश्नों का उत्तर जरूर देंगे। चलो बताते हैं। अगर कोई व्यक्ति अपने सपने में यह देख रहा है कि वह कच्चा आम को खा रहा है तो यह एक बेहद शुभ सपना है, या इस बात की ओर इशारा कर रहा है कि आने वाले समय में उसे कहीं से धन की प्राप्ति होगी। लेकिन अगर यही सपना कोई स्त्री देख रही है और वह गर्भवती है तो इसका मतलब यह होगा कि आने वाले समय में उसे पुत्र धन की प्राप्ति होगी। तो यह कुल मिला के बेहद शुभ सपना है। जय माता दी, जय श्री कृष्ण, धन्यवाद।